कोल्ड ड्रिंक जो सिरप है, जो इसमें कॉम्बिनेशन है दवा की, उसमें एक केमिकल होती है डाइथाइल ग्लाइकोल। ये DEG बेसिकली एक केमिकल होती है जो नॉर्मली ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में इसको प्रयोग किया जाता है, जो हम लोग का किडनी को डैमेज कर देता है। एक बार किडनी डैमेज हो गया तो धीरे धीरे दूसरे अंग को भी, सिस्टम को भी अफेक्ट करता है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है न्यूज़ फ्रेम में। मैं प्रियंका। आपको बता दें कि कोल्ड रिफ कफ सिरप जो कि बच्चों के लिए बना था और मध्य प्रदेश और राजस्थान में ये दवा जो है बच्चों की दी गई, जिसके बाद 19 बच्चों की मौत हो गई है। और रांची में हमारे बीच डॉक्टर अजीत सहाय मौजूद है, जो बच्चे के डॉक्टर हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से मध्य प्रदेश और राजस्थान में ये बच्चों को दवा दी गई थी और कई बच्चों की मौत हो गई, 19 बच्चों की मौत हो गई है। ये दवा में क्या था जिस कारण बच्चों की मौत हो गई? ये जो सिरप है कोल्ड ड्रिंक, ये नाम ही हम लोगों ने पहली बार सुनी है रांची के लिए, इसलिए कि हम लोग इस दवा को कभी लिखे भी नहीं है। और ये कोल्ड ड्रिंक कॉफ कोल्ड की दवा है, इसकी जानकारी भी न्यूज़पेपर के माध्यम से, मीडिया चैनल के द्वारा ही पता चली। इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा, तब ये मालूम चला कि कोल्ड ड्रिंक जो सिरप है, जो इसमें कॉम्बिनेशन है दवा की, हर दवा की कॉम्बिनेशन होती है, उसमें एक केमिकल होती है डाइथाइल ग्लाइकोल, जिसको शॉर्ट में DEG बोलते हैं। ये DEG बेसिकली एक केमिकल होती है जो नॉर्मली ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में इसको प्रयोग किया जाता है। इसका मुख्य जो कारण है देने का, हो सकता है मेरे अनुसार, कि ये मेडिसिन में अगर इसको घोल के दिया जाए तो वो तरल ज़्यादा हो जाता है और उसकी मिठास थोड़ी बढ़ जाती है। लेकिन ये एक केमिकल है जो घातक है शरीर के दूसरे सिस्टम के लिए, खास करके रीनल सिस्टम, जो हम लोग का किडनी से संबंधित जो ट्रैक है, जिसको सेवन से किडनी से संबंधित जितनी भी डैमेज हो सकती है वो हो गई। पीने में तो दवा बच्चा पी जाएगा, जितना डॉक्टर ने लिखा मान लीजिए पी लिया वो, लेकिन वो साइड इफ़ेक्ट उसका बहुत जानलेवा है, जो हम लोग का किडनी को डैमेज कर देता है। एक बार किडनी डैमेज हो गया तो समझिए कि वो धीरे धीरे दूसरे ऑर्गन को, जो मल्टी ऑर्गन फेल्योर हम लोग बोलते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं पूरे सिस्टम, तो धीरे धीरे दूसरे अंग को भी, सिस्टम को भी अफेक्ट करता है। और उसी के कारण ये हम लोगों के देश में जो कुछ बच्चों की जो दुखदायी खबर मिली, वो बहुत ही दुखदायी है, जो होना नहीं चाहिए था। और ये कोल्ड ड्रिंक सिरप मेरे अनुसार रांची में शायद कहीं नहीं है, क्योंकि अगर मान लीजिए कोई भी कंपनी जो ये बना रही होगी, उसके जो कंपनी के मैनेजर्स हैं, उसके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो डोर टू डोर डॉक्टर के पास जाते हैं अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए। तो हमने आज तक कोल्ड ड्रिंक से संबंधित उस दवा को प्रमोट करने के ख्याल से किसी भी मेडिकल कंपनी के, उस कंपनी के मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव या कोई सीनियर और मैनेजर से आज तक हम लोग को सामना नहीं हुआ है। तो सर, ये दवा अचानक से आई या फिर पहले से ये चल रहा था? नहीं, देखिए, ये झारखंड में तो मैंने बताया, रांची में खास करके नाम ही नहीं सुना है, और जो लाइसेंस्ड नहीं है स्टेट में तो वो बिकेगा नहीं, झारखंड में नहीं बिकेगा अगर वो लाइसेंस्ड झारखंड स्टेट के लिए नहीं है। जिस स्टेट में उस स्टेट की अथॉरिटी ने उसको लाइसेंस दिया, मार्केटिंग मतलब सेल कर सकते हैं, वहाँ होगी, बिक्री होगी, इसलिए कि गवर्नमेंट ने वहाँ अलाउ किया उसको सेल करने के लिए, इसलिए वहाँ बिकेगी। और जब वो बैन लग जाएगी सरकार के ही द्वारा, तब बंद हो जाएगी। धनबाद में भी कुछ दवाएं मिली जिसको जब्त करने का धनबाद में कोल्ड ड्रिंक के नाम से मिली है, मेरी जानकारी में नहीं है, लेकिन अगर आप नाम बताते कोल्ड ड्रिंक एक्चुअल, तो शायद उस पर हम कुछ कह सकते थे। लेकिन धनबाद में वो कोल्ड ड्रिंक ही मिली है या कोई दूसरी दवा मिली है, सेम कॉम्बिनेशन की मिली है, उसकी जानकारी मेरे को पर्सनली नहीं है।
पिता होते हैं कभी कभार क्या करते हैं, ये ऐसे ही गए दवा दुकान गए और दवा दुकान में नॉर्मल दवा लेकर के आए और बच्चों को पिला दी, कभी डॉक्टर से सलाह नहीं लेते। तो उन लोगों को किस तरह की सलाह लेनी चाहिए डॉक्टर से, या फिर जो गलतियां करते हैं वो नहीं करनी चाहिए, इस पर क्या कहेंगे? ये शॉर्टकट है पेरेंट्स का। शॉर्टकट इसलिए कि वो 90% जो ऐसे फैमिलीज़ होते हैं जो मेडिकल स्टोर से जाकर दवा ले लेते हैं, नंबर 1 गलती है पेरेंट्स की भी, और दूसरी गलती है मेडिकल स्टोर वाले की। उनको बिना प्रिस्क्रिप्शन के मेडिसिन नहीं देनी है। बिना प्रिस्क्रिप्शन के मेडिसिन उसी श्रेणी के कुछ हैं जो सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हैं कि इस ग्रुप ऑफ मेडिसिन को आप बिना डॉक्टर के सलाह के अनुसार दे सकते हैं। जैसे सिंपल मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, पैरासीटामोल मान लीजिए सिरप हो या टैबलेट हो, ये पैरासीटामोल दे सकते हैं। लेकिन कोई ट्रीटमेंट के ख्याल से मेरे बच्चे को लूज मोशन हो गया, सर्दी खांसी हो गई, कोई एंटीबायोटिक दे दो, कोई कफ सिरप दे दो, ये कभी नहीं होना चाहिए। ये हम लोगों की कंट्री की एक बहुत बड़ी माने दुखती रग है, ये नहीं होना चाहिए। अब विदेश में चले जाइए, कभी भी एक मेडिसिन जो ओवर द काउंटर जो सरकार ने अलाउ किया है सेल करने को, उसके अलावा एक मेडिसिन भी बिना प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिल सकती। इसलिए कि वहाँ की सरकार सख्त है, नियम सख्त हैं। हम लोगों का नियम है लेकिन सख्ती नहीं है। ये सबसे बड़ी हम लोगों की कमजोरी है, और उसको हमेशा ये चाहिए हम लोगों को, पूरे फैमिली समाज के लिए, कि आप शॉर्टकट नहीं अपनाएं इलाज के लिए। आप पूछ लीजिए, सिंपल सर्दी बुखार की दवाई जो ओवर द काउंटर सरकार ने मान्यता दी है सेल करने, वही आप ले सकते हैं। लेकिन कौन सी दवा कितनी डोज में देनी है, सिरप हो या ड्रॉप हो या इंजेक्शन हो, वो बिना डॉक्टर के सलाह के आप नहीं दे सकते हैं, कभी नहीं, और करना भी नहीं चाहिए। ये ऑलवेज रिस्क है बच्चों के लिए। यहाँ के जनता से क्या अपील करें, क्योंकि अभी भी कहीं ना कहीं वो गलतियाँ करते हैं पेरेंट्स, उनको क्या कहेंगे? मेरा सुझाव ये होगा और आग्रह होगा, आग्रह, क्योंकि एक पूरा फ्यूचर है बच्चे का, और वो समझिए कि परिवार का आगे जाके बहुत बड़ा एक स्तंभ बनेगा। तो उनके लिए आप जहाँ भी हों, फैमिली, पेरेंट्स, अपने नज़दीक के जो क्वालिफाइड डॉक्टर हैं उनके पास जाकर बच्चे को दिखलाकर उनसे सलाह लें, ना कि दवा दुकान वाले से सलाह लें कि मेरे बच्चे को ये हो गया कि कौन सी दवा दें या ना दें। ना दें तो खैर वो कोई नहीं कहेगा, वो कुछ ना कुछ दवा ज़रूर दे ही देंगे, और वो खुशीपूर्वक लेके आते हैं कि चलो मेरा टाइम बच गया डॉक्टर के पास जाने का, और मेरा बच्चे का इलाज दवा दुकान से शुरू भी हो गया। उन दवा दुकान में भी इस तरह की लगाम लगाने की ज़रूरत है? लगाम तो सरकार के पास है, लगाम तो वहाँ से लगेगी। हम लोग आग्रह कर सकते हैं पेरेंट्स से, लगाम लगाना सरकार के हाथ में है। जो उम्मीद है कि हमारी सरकार इस पर बहुत जल्दी अमल करेगी।